हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक जो कि आप सबसे ज़्यादा मुझसे पूछ रहे हैं। वो है कि सर, जूनियर असिस्टेंट इन विश्व भारती एग्ज़ाम का जो एक्सपेक्टेड टाइपिंग डेट्स क्या हो सकती हैं, और प्रीवियस एग्ज़ाम जितने भी आपके एनटीए ने कंडक्ट करवाए हैं, क्या उन्होंने टाइपिंग गाइडलाइंस इशू की थी विद रिस्पेक्ट टू वेरियस क्लरिकल पोस्ट। जी हाँ, प्रीवियस एग्ज़ाम से हमें क्या होता है, एक रफ आइडिया हो जाता है कि उस पर्टिकुलर एग्ज़ाम में कैसा हमारा टाइपिंग स्पीड आएगी, कितनी % एरर अलाउड हो सकती है, और भी सारा जो इम्पोर्टेंट जानकारी है मैं आज आपको आज की वीडियो में देने की कोशिश करूँगा। तो गाइस, वीडियो पूरी देखना, और अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। अब चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। अब सबसे पहले हम कुछ टाइपिंग गाइडलाइंस डिस्कस कर लेते हैं, जिससे आप अगर अपने टाइपिंग का एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं वो आपकी बहुत हेल्पफुल साबित होगी आपका टाइपिंग का एग्ज़ाम क्रैक करने में। अब सबसे पहले जो डाउट आता है स्टूडेंट्स का कि क्या सर बैक स्पेस अलाउड है, तो जी हाँ, इट इज़ अलाउड। वो आप n नंबर ऑफ टाइम, मतलब कितनी भी बार बैक स्पेस प्रेस कर सकते हैं। अब दूसरा होता है स्टूडेंट्स का डाउट कि सर क्या स्क्रीन टू स्क्रीन होगा या फिर पेपर टू स्क्रीन होगा। तो गाइस, आपका स्क्रीन टू स्क्रीन होगा। मतलब क्या है, आपका जो कंटेंट है वो ऊपर चल रहा होगा और आपका वही एग्जैक्टली सेम आपको नीचे टाइप करना होगा। ठीक है गाइस, ये बात हो गई क्लियर। और नेक्स्ट आपका होता है क्या वर्ड्स हाईलाइट होंगे। तो गाइस, वर्ड्स हाईलाइट नहीं होते, ये आपको खुद से करना होता है, और ऑटो स्क्रॉल नहीं होता, आपको मैनुअली स्क्रॉल करना होता है। ठीक है गाइस, मैनुअली स्क्रॉल मतलब करना क्या होगा कि आपका माउस में एक सर्कल सा बना होता है, उसको नीचे आप स्क्रॉल करेंगे तो वो आपका मैनुअली स्क्रॉल हो जाता है। ठीक है गाइस, ये बात हो गई क्लियर आपकी। बैक स्पेस अलाउड होता है, आपका जो कंटेंट है वो आपकी स्क्रीन पे ही होता है, सेम एग्जैक्टली आपको टाइप करना होता है, और आपका जो है मैनुअल स्क्रॉल होता है। ठीक है, ये बात हो गई आपकी सारी। और उसके बाद जो आपका एक सबसे इम्पॉर्टेंट एक और सवाल जो आप लोग पूछते हैं वो है कि जो एंटर है वो आपको नेक्स्ट लाइन के लिए प्रेस करना होता है नहीं। तो गाइज, ऑटोमेटिकली आप नेक्स्ट लाइन में हो जाते हैं, आप बस अपना कंटेंट टाइप करते रहें। ठीक है, एंटर आपको बार बार लाइन चेंज करने के लिए नहीं करना होता। नेक्स्ट, और एक और चीज़ जो कि आप पूछते हैं या फिर कई सारे स्टूडेंट्स का मन में डाउट रहता है कि सर कितना % अलाउड होगा, या फिर एक्सपेक्टेड प्रीवियस ईयर में कितना % एरर अलाउड थी। तो गाइज, इसके रिगार्ड में अगर मैं बात करूं, जिन लोगों ने इग्नू का जूनियर असिस्टेंट कम टाइपिस्ट का एग्जाम दिया होगा उनको पता हो कि कितना % अलाउड थी। वो 3% एरर अलाउड थी। जी हाँ, 3% ही गाइस, ये ज़रूर याद रखना कि आप कोशिश करो घर पे प्रैक्टिस करने का, 3% से कम एरर आप कर पाओ, क्योंकि अगर इससे ज़्यादा करोगे तो आपको मुश्किल हो सकती है बेस्ड ऑन वेरियस एग्जाम्स विच हैव बीन कंडक्टेड बाय एनटीए। ठीक है, ये बात आप याद रखना। एसएससी की तरह नहीं होता कि डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज के लिए डिफरेंट डिफरेंट क्राइटेरिया उन्होंने एरर में रखा होता है। इन्होंने एक यूनिवर्सल 3% का ही इररिस्पेक्टिव ऑफ योर कैटेगरी आपको अलाउड है, ओनली 3%। तो उसी के हिसाब से आप अपना जो है बेंचमार्क सेट रखना, और कोशिश करना कि आप घर पे 2% की ही एरर निकालें, तभी जाके आपका वहाँ पे अगर थोड़ा भी डिफिकल्ट हुआ तो आप विद इन 3% के अंडर रहेंगे। ठीक है गाइस, और एक और चीज़ है, प्रैक्टिस करते टाइम आप ये ध्यान रखना कि आप जो प्रैक्टिस करें ना वो भीड़ भाड़ या फिर शोर शराबे वाले एरिया में प्रैक्टिस करें। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि देखिए गाइज, जो लोगों को जिन्होंने प्रीवियस में पेपर्स में टाइपिंग दी होगी उनको पता होगा कि जब एक साथ आपके एग्जाम हॉल में 100 कैंडिडेट्स होते हैं ना, और वो लोग टाइप कर रहे होते हैं, तो उस आवाज़ से उससे बहुत आवाज़ आती है और आपका कंसंट्रेशन कहीं ना कहीं भंग हो सकता है। तो अगर आप घर पे ही शोर शराबे में या फिर ऐसी जगह जहाँ चहलकदमी बहुत ज़्यादा हो रही है वहाँ पे करेंगे, आपको ऑटोमेटिकली अपने कंटेंट पे फोकस करने का प्रैक्टिस हो जाएगा, और आपका कंसंट्रेशन एकदम से अडिग होगा, आप एक ही पे कंसंट्रेट करेंगे। तो इससे आपको कहीं ना कहीं बहुत हेल्पफुल साबित होगा ये प्रैक्टिस आपके एक्चुअल एग्जाम हॉल में। और वो जो 100 लोगों का टाइपिंग की आवाज़ हो रही होगी, आपको कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो गाइस, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है
कि प्लीज़ ऐसी जगह प्रैक्टिस कीजिए जहाँ बहुत ज़्यादा शोर शराबा हो रहा हो। आपको पीस में चैन से नहीं प्रैक्टिस करनी, आपको एकदम से शोर शराबा कुछ भी हो रहा हो वैसे करना है। ठीक है गाइस, होगा क्लियर। अब हम बात कर लेते हैं इन सब का कंसोलिडेटेड सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो कि होता है कि सर हमारी टाइपिंग एक्सपेक्टेड कब तक हो सकती है विद रिस्पेक्ट टू एनटीए विश्व भारती जूनियर असिस्टेंट एग्जाम। देखिए गाइस, एज सच सब कुछ स्पेकुलेशन है, बट अगर हम स्पेकुलेट ही करना है तो हम स्पेकुलेट कर सकते हैं मोस्ट प्रोबेबली नेक्स्ट मंथ के फर्स्ट वीक और मिड तक। जी हाँ, इतने तक आपका जो है विश्व भारती एग्जाम का टाइपिंग का एग्जाम हो सकता है। ये हो सकता है इससे पहले इसके बाद भी हो, बट मोस्ट प्रोबेबली चांसेस हैं कि मिड और फर्स्ट वीक ऑफ नवंबर में आपका मोस्ट प्रोबेबली विश्व भारती का टाइपिंग एग्जाम विद रिस्पेक्ट टू जूनियर असिस्टेंट हो सकता है। ठीक है गाइस, ये था आज का मेरी तरफ से कुछ हेल्पफुल टिप्स और कुछ ऐसी ट्रिक्स जो कि आपके टाइपिंग एग्जाम को की प्रैक्टिस को और आसान और आपको टाइपिंग का एग्जाम क्रैक करने में हेल्पफुल साबित हो सकती है। अगर आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना ऐसे ही रेगुलर अपडेट्स के लिए। ये था आज का मेरी तरफ से वीडियो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।